मिस्टर ललन राम जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। ललन राम जी, आपका फ़ोन कब से बज रहा है? प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज़ पिक अप द कॉल। ललन राम जी, आपका फ़ोन कब से बज रहा है? प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत देरी से आपका फ़ोन बज रहा है ललन राम जी, आपका ध्यान किधर है? प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज़ पिक अप द कॉल। ललन राम जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल।